नमस्कार दोस्तों, मैं प्रवीण और आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल अमेजिंग ज्ञान में। दोस्तों, अक्सर आपने कभी न कभी महसूस किया होगा कि जब भी बड़ी सी आवाज़ आती है, बड़ा सा साउंड होता है, तब हमारी आंखें झपकती है, हमारी आंखें ब्लिंक हो जाती है, बंद हो जाती है। तो आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे आखिर जोर की आवाज़ से, बड़ी आवाज़ से हमारी आंखें बंद क्यों हो जाती है। देखिए, जोर की आवाज़ से हमारी आंखें ब्लिंक हो जाती है, चाहे वो कौन सी भी आवाज़ हो। अगर वो आवाज़ बड़ी है तो हमारी आंखें सबसे पहले रिएक्ट करती है, हमारी आंखें बंद हो जाती है, ब्लिंक हो जाती है। और ये बहुत ही रैपिडली होता है, हमारे पास सोचने के लिए वक्त भी नहीं होता है, हमें कुछ समझने से पहले ही हमारी आंखें बंद हो जाती है। और दोस्तों, इसको द अकॉस्टिक स्टार्टल रिफ्लेक्स आई ब्लिंक कहा जाता है। और दोस्तों, हमारी आंखें ये जो ब्लिंकिंग है ये 100 सेकंड में होता है। हमारे शरीर में एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म होता है जो हमारे शरीर की रक्षा करता है। लाउड साउंड, बड़ा सा आवाज़ मतलब एक खतरा ही होता है, तो उससे हमारा रक्षा करने के लिए ये प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म हमारी आईलिड को यानी कि हमारी आंखों को बंद करता है। साथ ही जब हमारे आंखों के कॉर्निया को टच करते हैं तब भी हमारी आंखें ब्लिंक हो जाती है और इसको कॉर्नियल ब्लिंक रिफ्लेक्स कहा जाता है। आंखों को खतरा होने से हमारे आंखों के सेंसरी नर्व्स दिमाग को सिग्नल भेजते हैं और वहाँ से सिग्नल को वापस चेहरे के नर्व्स को भेजा जाता है और वहाँ पर ये नर्व्स हमारे आईलिड को बंद करते हैं, जिससे हमारी आंखों का संरक्षण होता है। तो दोस्तों, इस तरह से कुछ एक मैकेनिज्म काम करता है जिसकी वजह से लाउड साउंड में हमारी आंखें ब्लिंक होती है, हमारी आंखें झपकती है यानी बंद होती है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको जरूर कुछ नया ज्ञान मिला होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब और सपोर्ट जरूर कीजिए, क्योंकि मैं सही नए नए नॉलेज वीडियोस आपके लिए रोज आने कराता हूँ। तो दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।